एवरीवन, कैसे हैं आप। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अमेरिका का एक दिन, जो कि कुछ इस तरीके का है। मैं एक एक चीज़ आपको दिखाने वाली हूँ कि स्नोफॉल कैसे स्टार्ट हुआ, और कैसे वो पूरे दिन तक रहा, धीरे धीरे कैसे वो बढ़ा और कितना ज़्यादा स्नोफॉल बढ़ते गया, कैसा रहा सारा का सारा सिचुएशन, किस तरीके का था, सब कुछ मैं आपको दिखाऊंगी इस वीडियो में। तो वीडियो में आगे कंटिन्यू रहिए और पूरा वीडियो देखिएगा। आशा करती हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, तो वीडियो में बने रहिए और देखिए। ये है सुबह के 11 बजे का टाइम, और 11 बजे थोड़ी थोड़ी इस तरीके से हल्की हल्की स्नोफॉल शुरू हो चुकी थी। तो हल्के हल्के ये होती गई थी। ये वाली वीडियो मैंने अपनी विंडो से ली है। विंडो के अंदर से कांच लगा हुआ था और कांच के अंदर से ली, क्योंकि इतना ज़्यादा ठंड था, इतना ज़्यादा ठंड था कि हम लोग विंडो खोल नहीं सकते थे। बहुत ज़्यादा ठंड था। टेम्परेचर लगभग -22 तक गई थी, 24 तक गई थी, -24 तक गई थी, जहाँ तक मुझे याद आ रही है। और इस तरीके से धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते ये देखिए किस तरीके से हो रही है। मैं आपको सामने से दिखा रही हूँ। इस तरीके से होते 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 और ये देखिए कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। ये थोड़ी देर के बाद का नज़ारा है। अभी टाइम हो रहा है लगभग 3 के करीब, 3 अभी बजा नहीं है, 2:30 से 3 के बीच का टाइम है। और स्नोफॉल देखिए कितना हैवी स्नोफॉल हो रहा है। ये देखिए किस तरीके से हो रहा है। तो आज काफ़ी हाई अलर्ट भी किया गया था कि आज हैवी स्नोफॉल होने वाला है, और ये रिजल्ट सामने है। वैसे हम लोग तो घर के अंदर रहते हैं, तो देखने में नज़ारा काफ़ी अच्छा लगता है, बट फिर भी कुछ लोग ऐसे हैं जो काम करते हैं, जो लोग बाहर रहते हैं, तो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। और ये तो हमारे अपार्टमेंट के अंदर का ये पूरा का पूरा एरिया है, और बाहर जैसे सड़क वगैरह है, आपको मैं थोड़ा सा दिखाती हूँ। हाँ, ये देखिए, शायद नहीं दिखेगा यहाँ से। तो इस अपार्टमेंट के बाहर आपको दिख रहा होगा शायद। तो वहाँ पर कंटिन्यूसली गाड़ी चलती रहती है, और ये स्नो को हमेशा क्लीन किया जाता है। तो गाड़ी वगैरह लगी रहती है क्लीन करने के लिए, क्योंकि इसमें भी किसी का भी काम रुकता नहीं है, तो काम सबका चलते रहता है। और रोड को क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सो दैट गाड़ी वगैरह चलती रहे, सबका काम चलता रहे, किसी का भी काम ना रुके। तो गाड़ी वगैरह बाहर चल रही है, तो बस यही है। और ये रहा नज़ारा कुछ इस तरीके का, ये देखिए। और ये मैं विंडो के अंदर से ले रही हूँ, ये सारा रिकॉर्ड मैं अंदर से कर रही हूँ। और जैसे जैसे सामने आएगा तो ये देखिए कितना ज़्यादा आपको समझ में आएगा कि किस तरीके का स्नो हो रहा है। बिल्कुल हवा, तेज़ हवा चल रही है। और हर तरफ बस स्नो ही स्नो, स्नो ही स्नो। क्योंकि 3-4 दिन पहले अभी यहाँ पर आया था बहुत ही भयानक वाला स्टॉर्म, लेकिन 2-3 दिन के बाद का ये नज़ारा है, क्योंकि अब कुछ इस तरीके से है। और आज हम लोग निकले हैं स्नो में, क्योंकि मेरे बेटे को बहुत ज़्यादा मन था स्नो में ऐसे कूदने का। जब भी हम लोग थोड़ा बहुत बाहर निकलते थे तो वो कूदने लगता था निकल के, बट आज उसको हम लोग खुद लेके आए हैं, क्योंकि इसके पास ऐसा वाला बूट नहीं था। तो आज हम लोग बूट लेके आए हैं, इसको पहना दिए और आज हम लोग लेके आए। हाँ, वो क्लीन हो जाएगा, कोई बात नहीं, चलो जी। और सारे यहाँ पर देखिए बेचारे कुशन वगैरह और ये झूला वगैरह का क्या हाल है, देखिए यहाँ पर स्नो से। OMG। तो ये है कुछ इस तरीके का नज़ारा, लेकिन कितना सुंदर है ना यार। इतना सारा टेबल चेयर है, हम लोग कभी आए ही नहीं, बहुत सुंदर लग रहा है। और ये अंदर में स्विमिंग पूल है, जो कि अभी ढका हुआ है, कवर किया हुआ है, क्योंकि अभी स्नो वगैरह गिर रहा है ना, बहुत ज़्यादा ठंड है, इस वजह से स्विमिंग पूल वगैरह अभी सब बंद है। तो बस हर तरफ बस स्नो ही स्नो, स्नो ही स्नो दिख रहा है। मस्त मज़ा आ रहा है, लग रहा है। मतलब देखिए, ये देखिए ये गाड़ी का जो हाल हुआ है पूरा का पूरा है, इसका कवर हो गया है कांच। वैसे तो अभी सिर्फ कांच ही कवर है, क्योंकि आधा से ज़्यादा हट चुका है स्नो। जब स्नो गिरता है ना, तो पूरा का पूरा गाड़ी जो होता है ना कवर होता है, तो फिर जिसको चलाना होता है वो पूरा क्लीन करता है गाड़ी को। 1 घंटा, आधा से 1 घंटा कम से कम गर्म करना पड़ता है, चालू करके छोड़ना पड़ता है, तब जाके ये चलाने के लायक होता है। बट ठीक है, अभी कोई चलाया नहीं है इसको, लग रहा है।
चलाएगा तो फिर इसको भी क्लीन करेगा। बट चलिए अब हम लोग चलते हैं कहीं और, थोड़ा सा मस्ती करते हैं। माय गॉड, मतलब इतना खूबसूरत लग रहा है ना, हर तरफ बस स्नो ही स्नो, स्नो ही स्नो। सच में बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है। और ये जो अंदर आप देख रहे हैं ना पेड़ के जस्ट पीछे, वो पूरा पानी है, पता है? वो पूरा पानी नहीं बेटा, उधर नहीं, वो पूरा का पूरा पानी था, लेकिन अभी वो पूरा स्नो से कवर हो चुका है। अंदर ऑब्वियस पानी ही है अभी तक, तो ये बहुत ज़्यादा डेंजरस है। तो इसके आसपास एरिया जो है वो हमारे अपार्टमेंट के अंदर का ही है, तो हम लोग अपार्टमेंट से बाहर तो बिल्कुल ही नहीं निकले हैं। ये सारा अपार्टमेंट के अंदर का ही एरिया है, जो कि इतना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, इतना ज़्यादा, मतलब क्या ही बोलूँ मैं। और सबसे ज़्यादा यहाँ पर मेरा बेटा एंजॉय कर रहा है बहुत मज़ा आ रहा है। हम लोगों को थोड़ा सा सुबह में ही निकलना चाहिए था जब धूप था तो, लेकिन हम लोग थोड़ा सा लेट हो गए क्योंकि सुबह में हम लोग बाहर चले गए थे। आते आते थोड़ा सा हो गया लेट। ये रहे पतिदेव मज़ा लेते हुए बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत ज़्यादा मज़ा आया। ये देखिए स्नो वगैरह तो ये रहा स्नो वगैरह। बहुत ज़्यादा ठंड है, बहुत ज़्यादा ठंड है। चलते हैं अब घर के अंदर, क्योंकि इतना ज़्यादा ठंड में भी बाहर रहना अभी ठीक नहीं है। क्योंकि तो बाय बाय, चलते हैं घर, मिलते हैं मैं आपसे बाद में।